नाइन्थ क्लास, इफ़ यू रिमेंबर, इन द लास्ट क्लास वी डिस्कस्ड अबाउट द वेरियस कैटेगरीज ऑफ डिसीजेस एंड देन वी डिस्कस्ड दैट व्हाट आर द वेरियस मीन्स ऑफ स्प्रेड ऑफ दोज डिसीजेस. मतलब कैसे कैसे डिसीजेस एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, और दे कैन ऑल्सो स्प्रेड फ्रॉम एन एनिमल टू अ पर्सन, राइट. वी डिस्कस दैट देर आर वेरियस मीन्स. दे कैन स्प्रेड टू एयर, दे कैन स्प्रेड टू वाटर, दे कैन स्प्रेड थ्रू sexual contact, and they can also spread through animals, right? So we started about those various means of spread, and then we also discussed about the examples, that what are the various examples of diseases which are spread through these means, right? So today we are going to discuss the topic that is organ specific and tissue specific manifestation, okay? सो हेयर फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या होता है, राइट. तभी तो आप आगे टॉपिक समझ पाओगे, राइट. मैनिफेस्टेशन का मतलब होता है टू डिस्प्ले समथिंग, राइट. टू डिस्प्ले एग्जैक्ट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ समथिंग. सो बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट डिसीजेज ओवर हेयर, सो विल बी स्टडिंग दैट हाउ टू organisms display organ specific characteristics or tissue specific characteristics, or we will be studying that how do symptoms and signs appear related to a particular organ or particular tissue as and when this organisms enter inside the body, right. Okay, so let's start with the topic, and you need to understand some facts over here, and this is very, very important, that the microbes which cause disease inside our body, they can enter the body by different means. Means they can enter inside the body by using different pathways, and as soon as they enter inside the body, they can go to different organs or different tissues. Now the question that arises over here is कि different different organs और different different tissues में ही क्यों जाना है, because वहाँ पर उनको एक suitable place मिलता है, they get a suitable environment ताकि वो वहाँ पर replicate कर सकें, ताकि वो वहाँ पर आराम से survive कर सके, right. साथ ही साथ एक particular organ में या एक particular tissue में उनके kill होने के chances कम रहते हैं, क्योंकि अगर वो ब्लड में ही रहेंगे तो ब्लड में, एज यू ऑल नो, हमारे पास बहुत सारे इम्यूनिटी प्रोवाइडिंग सेल्स हैं, तो वो वहाँ पर उनके डिटेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, और हो सकता है हमारे जो इम्यूनिटी वाले सेल्स हैं वो फैगोसाइटोस कर दें. एज़ कम्पेयर टू ब्लड, ऑर्गन्स और टिश्यूज़ में थोड़े से चांसेस कम हैं, राइट. कंपैरेटिवली थोड़े से ज़्यादा वो सेफर प्लेस है. साथ ही साथ वहाँ पे उनको अटैचमेंट के लिए एनवायरनमेंट मिलता है, एक सेफ प्लेस मिलती है, उनको रेप्लिकेशन के लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट मिलता है, तो वहाँ पे वो इजीली सर्वाइव कर सकते हैं, राइट. सो नाउ लेट्स जस्ट डिस्कस दैट व्हाट आर द वेरियस वेज थ्रू विच द माइक्रोब्स कैन एंटर इनसाइड आवर बॉडी, एंड देन वंस दे एंटर इनसाइड आवर बॉडी व्हाट कैन दे डू, राइट. सो लेट्स स्टार्ट विद द माइक्रोब विच एंटर थ्रू द नोज, राइट. ओके, so the microbes which enter through the nose. Now you know that nose is a part of respiratory tract. So nose ke through agar microbes enter kar rahe hain, so what's the end part where they can go? It's obviously the lungs, right? Because the respiratory tract ends at lungs. Uske baad to alveoli aur aa jaate hain, aur fir gases ka exchange ho jata hai. So the microbes which will enter through the nose will go to the likely will go to the lungs. Example, tuberculosis of lungs. And I believe that you remember the portion from the last class where we studied the means of spread of diseases through air, right? In that class we discussed and I showed you a slide jahan pe ek infected person tha, uske lungs mein koi disease thi, and what happened was ki jo pathogens the that spread through the एयर, राइट. एयर के थ्रू वो पार्टिकल्स स्प्रेड हो रहे थे, एंड देन दोज पार्टिकल्स वर एंटरिंग इनसाइड द नोज ऑफ अ हेल्दी पर्सन, और फिर वो नोज के थ्रू होते हुए कहाँ चले जाएंगे, लंग्स में चले जाएंगे. एंड द सेम हैपेंस इन द केस ऑफ COVID-19 एज वेल. दैट्स व्हाई यू आर ऑलवेज एडवाइज टू वेयर अ मास्क, राइट. क्योंकि इफ यू आर वेयरिंग अ मास्क देन द
चांसेस ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ वायरस इज लाइकली टू बी लेस, राइट। अगर आप मास्क पहन कर रखते हो तब ट्रांसमिट होने के चांसेस कम हैं, बट इफ़ यू आर नॉट वेयरिंग अ मास्क देन द चांसेस ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ द वायरस आर कंपैरेटिवली हाई। फिर क्या होगा, नोज के थ्रू अगर एंटर कर गया देन व्हाट वुड हैपन, इट वुड गो टू लंग, देन आपके लंग्स डैमेज होने शुरू हो जाएंगे, यू विल स्टार्ट फेसिंग रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, राइट, एंड इट कैन ऑल्सो लीड टू डेथ। सो आई होप नाउ इट्स क्लियर टू यू। ओके, आफ्टर दैट नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट द माइक्रोब्स व्हिच कैन एंटर थ्रू द माउथ। बाय दिस टाइम आई होप इट्स क्लियर टू यू कि जो हमारे गट है दैट इज एलिमेंट्री कैनाल, शुरू कहाँ से होता है, माउथ से शुरू होता है, राइट। तो आप जो माउथ के थ्रू एंटर करेगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वेयर वुड इट गो, इट वुड स्टे इन द गट और एलिमेंट्री कैनाल, राइट। एलिमेंट्री कैनाल के किसी भी पार्ट में वो रह सकता है, स्टे कर सकता है, एंड देन इट वुड कॉज डिफरेंट डिसीजेस, फॉर एग्जाम्पल टाइफाइड, राइट। तो ये अगर हमारी बॉडी में रहकर कोई डिसीजेस कॉज करेगा तो दैट वुड बी रिलेटेड टू एलिमेंट्री कैनाल और गट। आफ्टर दैट there are some exceptions also, for example the virus which causes AIDS. Here you need to remember that the virus that causes AIDS, it actually enters the body through sexual organs, right, during the sexual contact, but as and when it enters inside the body it spreads to all the parts of the body and it damages the immune system. Now the question arises is, and I have written a word over here as well, that it spreads through the lymph to all parts of the body and then it damages the immune system. So now let's just first try to understand that what is lymph. See, hamari body mein hame pata hai circulatory system hai, right, and what does that system do, aapki body mein blood ko circulate karne ka kaam karta hai, right. Kaise kaise, blood arteries mein flow hota hai, देन उसके बाद यू आर वेरी वेल अवेयर कि कैपिलरीज हैं। कैपिलरीज क्या हैं, बहुत थिन वॉल ट्यूब्स हैं, वन सेल थिक ट्यूब्स हैं, परफोरेटेड ट्यूब्स हैं, राइट। तो वहाँ से क्या होता है, वहाँ से जो कैपिलरीज हैं ना बिल्कुल थिन वॉल्ड हैं, और वो काम क्या करती है कि वो ऑर्गन्स के अंदर तक पेनिट्रेट कर पाएँ, सेल्स के पास तक पहुँच पाएँ, राइट। तो क्या होता है, जब सेल्स में से जब कैपिलरीज में से ब्लड फ्लो कर रहा होता है ना, तो ब्लड का थोड़ा सा लिक्विड पोर्शन कैपिलरीज में से लीक आउट कर जाता है, राइट। उसमें मैक्सिमम वाटर होता है, थोड़े से कुछ प्रोटीन्स होते हैं, राइट, कुछ सेल्स होते हैं जिसको हम कहते हैं लिम्फोसाइट्स, राइट। उसमें ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है, हार्मोन्स डिसॉल्व होते हैं, न्यूट्रिएंट्स डिसॉल्व होते हैं, तो ये फ्लड थोड़ा सा, ये थोड़ा सा फ्लूइड कैपिलरीज में से लीक आउट कर जाता है। ये एक्चुअली जो फ्लूड है, जो लीक्ड आउट फ्लूड है, इसको हम बोलते हैं लिम्फ। इसी को ही हम मिडिल मैन भी बोल देते हैं, राइट, या फिर लिम्फैटिक फ्लूड बोलते हैं। यही फ्लूड एक्चुअली हर एक सेल के पास पहुंचता है और हमारे सेल्स यही इसी के थ्रू गैसेस का एक्सचेंज कर लेते हैं। आफ्टर दैट, इसके बाद दिस इज अगेन ड्रेन बैक टू द कैपिलरीज, ये वापस दूसरी कैपिलरीज के पास, जिनको हम वेनस कैपिलरीज बोलते हैं, मतलब जो वेन्स जाकर बनाती हैं, उनके पास चला जाता है, एंड सम ऑफ इट इज ड्रेन्ड बैक टू द लिम्फैटिक कैपिलरीज, मतलब वो कैपिलरीज जो हमारा लिम्फ सिस्टम बनाते हैं, पूरा का पूरा लिम्फैटिक सिस्टम बनाते हैं। मैंने जब अभी आपको बताया कि ये जो लिम्फ है इसमें कुछ स्पेशलाइज सेल्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं लिम्फोसाइट्स, ये लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, दीज लिम्फोसाइट्स प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन प्रोवाइडिंग द इम्यूनिटी, राइट। ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, एंटीबॉडीज बनाना, किसी एंटीजन को पकड़ना, उसको प्रोसेस करना, तो इन सब में हमारे लिम्फोसाइट्स हेल्प करते हैं। दिस लिम्फैटिक सिस्टम रन्स पैरेलल टू द सर्कुलेटरी सिस्टम, जो हमारा बॉडी के जो ब्लड वेसल्स हैं उनके पैरेलल रन करता है, साथ ही साथ बॉडी में जो फ्लूड का अमाउंट है उसको रेगुलेट करने में भी हेल्प करता है। तो ये जो एड्स का वायरस सब एंटर करता है ना, तो ये लिम्फैटिक सिस्टम में एंटर कर जाता है,
एंड देन ये हमारे इम्यून सिस्टम को वहीं पे ही डैमेज करना शुरू कर देता है, राइट। तो ये तो बात हुई एक एक्सेप्शन की, बिकॉज अभी तक हम क्या बात कर रहे थे, अभी तक हम बात कर रहे थे कि जिस पाथवे के थ्रू रिगार्डिज्म एंटर करेगा देन इट वुड डैमेज द रेस्पायरी रिलेटेड ऑर्गन और रिलेटेड टिश्यू, बट हर अनदर एक्सेप्शन ऑफ एड्स कॉजिंग वायरस। ओके, सो नाउ लेट्स जस्ट डिस्कस अनदर एग्जाम्पल ऑफ द वायरस दैट कॉजेज जापानीज इंसेफ्लाइटिस और इट्स कॉल्ड ऑल्सो कॉल्ड एज ब्रेन फीवर, राइट। सो नाउ लेट्स जस्ट फोकस दैट दिस वायरस एंटर्स थ्रू अ मॉस्किटो बाइट। सो हियर द मॉस्किटो इज एक्टिंग एज अ वेक्टर, राइट। उसकी बॉडी में ये वायरस रहता है एंड इफ दैट मॉस्किटो बाइट्स यू द वायरस विल एंटर इनसाइड द बॉडी, इट विल गो एंड इन्फेक्ट द ब्रेन व्हिच कॉजेज द डिजीज कॉल्ड एज जापानीज इंसेफ्लाइटिस। ओके, सो नाउ when we have discussed that there are various means through which the microbes can enter inside the body, and when they enter inside the body they will go to a particular organ or they will go to a particular tissue, right. So now I hope now it's clear to you and it's obvious to you that the signs and symptoms of a disease will depend on the tissue or organ which the microbe targets, right. Kyunki ab humne ye to dekh liya कि ये अलग अलग टिश्यूज़ में अलग अलग ऑर्गन्स में जाएगा, तो साइंस और सिम्टम्स भी उसी टिश्यू या उसी ऑर्गन से रिलेटेड आएंगे, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल इफ लंग्स आर द टारगेट द सिम्टम्स वुड बी कफ एंड ब्रेथलेसनेस, इफ लिवर इज टारगेटेड देयर वुड बी जॉन्डिस, इफ ब्रेन इज द टारगेट पीपल कैन ऑब्जर्व हेडेक्स फिट्स और अनकॉन्शियसनेस, लाइक यू कैन फील दैट यू हैव अ सीवियर हेडेक, यू कैन बी फेंटेड, राइट। तो जिस ऑर्गन पे टारगेट है उससे रिलेटेड आपको सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। ओके, सो आफ्टर दैट लेट्स डिस्कस अनदर टॉपिक दैट इज कॉल्ड एज इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन क्या होता है? सी, हमारी बॉडी का जो इम्यून रिस्पॉन्स है ना, वो हमेशा अपना बेस्ट अचीव करने की कोशिश करता है। मतलब मदर नेचर ऑलवेज ट्राई टू अटेन द बेस्ट पोजिशन। तो उसमें क्या है, हमारा इम्यून रिस्पॉन्स हमेशा कोशिश करता है, हमेशा अलर्ट मोड पे रहता है कि अगर कोई भी फॉरेन पार्टिकल आए उसको फटाफट से ख़त्म कर देना है ताकि बॉडी को प्रोटेक्ट किया जा सके, ताकि बॉडी को बचाया जा सके। तो जैसे ही हमारी बॉडी में कोई भी फॉरेन पार्टिकल एंटर करता है उसको हम बोलते हैं इन्फेक्शन ने एंटर कर किया है, राइट, या फिर इन्फेक्शन हुआ है। उसका रिस्पॉन्स में हमारी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स एक्टिवेट हो जाता है, आर इम्यून रिस्पॉन्स गेट्स एक्टिवेटेड, राइट। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट डू वी मीन बाय एक्टिवेशन ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स। एक्टिवेशन ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स का मतलब है, या फिर एक्टिव इम्यून रिस्पॉन्स का मतलब है कि ये बहुत सारे सेल्स को रिक्रूट कर देगा, बहुत सारे सेल्स को अलर्ट कर देगा कि हमारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल एंटर कर गया है। नाउ यू वेक अप, नाउ प्लीज बी अलर्ट एंड गो एंड किल दोस इन्फेक्शियस पार्टिकल और किल दैट इन्फेक्शन, राइट। उसको उन्होंने अलर्ट कर दिया, एक्चुअली क्या किया, बहुत सारे सेल्स को रिक्रूट कर दिया ताकि डिसीज कॉजिंग माइक्रोब को ख़त्म किया जा सके। तो ये जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है ना, दिस रिक्रूटमेंट प्रोसेस ऑफ डिफरेंट सेल्स इज कॉल्ड एज इन्फ्लेमेशन, राइट। एक्चुअली इन्फ्लेमेशन में होता भी क्या है, एज अ रिजल्ट ऑफ द इन्फ्लेमेशन यू कैन सी सम लोकल इफेक्ट्स सच एज स्वेलिंग, पेन और जनरल इफेक्ट्स सच एज फीवर। नाउ द क्वेश्चन अराइज़ेस कि फीवर से क्या होगा। सी, इन फीवर व्हाट एक्चुअली हैपेंस इज आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, राइट। तो ये आपकी बॉडी का एक नेचुरल डिफेंसिव मैकेनिज्म है। फीवर इज एक्चुअली अ नेचुरल डिफेंसिव मैकेनिज्म ऑफ योर बॉडी। आपकी बॉडी अपने आप कोशिश कर रही है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मारने की, कैसे, टेम्परेचर बढ़ाकर, क्योंकि मैनी ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर नॉट एबल टू सर्वाइव एट हायर टेम्परेचर। तो आपकी बॉडी कोशिश कर रही है कि टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, हो सकता है ये अपने आप किल हो जाए, राइट।
तो इसके थ्रू आपकी बॉडी में डिसीज कम हो जाएगी, राइट। कभी कभार ऐसा होता है आपको चोट लगती है, जो आप जो एरिया होता है वो स्वेल अप हो जाता है, राइट, रेड हो जाता है, पेन होने लगती है, वहाँ से ऐसे लगता है हीट निकल रही है। तो ये सारे जो एक्चुअली जो प्रोसेसेस आपको फील हो रही है ना, दे आर ऑल बीइंग कॉज ड्यू टू इन्फ्लेमेशन। वो इसलिए है क्योंकि हमारी बॉडी बहुत सारे सेल्स को रिक्रूट कर देती है, एंड दो सेल्स आर टारगेटेड टू द साइट ऑफ वुंड और टू द साइट ऑफ इन्फेक्शन, एंड दैट्स वाई यू समटाइम्स फील दैट द एरिया इज स्वॉलन अप और दैट द एरिया यू आर फीलिंग पेन और लाइक दैट इज टर्निंग रेड और दैट इज बींग हीटेड अप। तो ये सब किसके अंदर आते हैं? इन्फ्लेमेशन के अंदर आते हैं, राइट। चलिए, अब आपको ये समझ आ गई होगी कि इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी का एक तरीका है जिसके थ्रू हम इन्फेक्शन से बचने की कोशिश करते हैं, राइट। इन्फ्लेमेशन शॉर्ट लिव भी हो सकता है और लॉन्ग लास्टिंग भी हो सकता है। ओके, आफ्टर दैट नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्लाइड, दैट इज इसमें हमें डिस्कस करना है कि जो डिसीज मैनिफेस्टेशन है वो कब स्वेयर होगी और कब वो कम होगी, राइट। कि अगर कोई डिसीज है उसकी जो मैनिफेस्टेशन है किस बेसिस पे डिपेंड करेगी, हमें कब पता चलेगा कि डिसीज ज़्यादा है या डिसीज कम है। सी, इट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ माइक्रोब्स इन द बॉडी। इफ द नंबर ऑफ माइक्रोब्स स्मॉल, हो सकता है डिसीज मैनिफेस्ट हो ही ना, या फिर इतनी माइनर हो कि वो अननोटिस चली जाए। लेकिन अगर आपकी बॉडी में माइक्रोब का नंबर बहुत ज़्यादा है, डिसीज कैन इवन बी लाइफ थ्रेटनिंग, राइट। आपको एग्जाम्पल देती हूँ ऑफ द प्रेजेंट सिनेरियो ऑफ COVID-19। आपको पता है दैट मैनी ऑफ द पीपल हु टर्न आउट टू बी पॉजिटिव और हु टर्न आउट टू बी सफरिंग फ्रॉम COVID-19, बट समटाइम्स दे से दैट आई डिडंट हैव एनी सिम्टम्स, उनको कोई सिम्टम्स आए ही नहीं, राइट। लेकिन वो क्या आए? पॉजिटिव COVID-19, राइट। उनको क्या आया? उनका जो टेस्ट था वो पॉजिटिव आया। दे टेस्टेड पॉजिटिव फॉर कोविड, दे टेस्टेड पॉजिटिव फॉर कोरोना वायरस। तो उसमें क्या था? उनकी बॉडी में माइक्रोब का नंबर एक्चुअली शायद कम था, राइट। इसकी वजह से डिसीज की जो मैनिफेस्टेशन थी वो नहीं हुई या फिर अननोटिस रह गई। बट अगर माइक्रोब्स का नंबर लार्ज हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो फिर वहाँ पे क्या हो जाती है? डिसीज लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है। तो ऑलवेज रिमेंबर दैट इट्स एक्चुअली आर इम्यून सिस्टम दैट डिटरमिन्स द नंबर ऑफ माइक्रोब सर्वाइविंग इन द बॉडी। तभी आपको बार बार कहा जा रहा है दैट टेक अ हेल्दी डाइट, राइट, कीप योरसेल्फ फिट। क्यों? क्योंकि अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी तो आपके जो इम्यून सिस्टम है, आपका जो इम्यून सेल्स हैं वो एक्टिवेटेड रहेंगे। तो अगर कोई फॉरेन पार्टिकल आता भी है, उसको कोशिश करेंगे वो अपना पूरा कि उसको किल कर दिया जाए, उसको सर्वाइव नहीं करने दिया जाए, राइट। बट अगर आपकी इम्यूनिटी लो होगी तो आपकी इम्यून सिस्टम उतना एक्टिवेटेड नहीं होगा, आपके इम्यून सेल्स उतने अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे, तो जो नंबर ऑफ माइक्रोब सर्वाइविंग इन द बॉडी वुड बी हाई और उसकी वजह से डिसीज की मैनिफेस्टेशन के चांसेस भी ज़्यादा रहेंगे। ओके, सो नाउ वी हैव डिस्कस्ड कि अभी तक क्या डिसीजेज हैं, कैसे कैसे वो स्प्रेड हो सकती हैं और कैसे कैसे माइक्रोब्स एंटर कर सकते हैं। बट नाउ वी नीड टू शिफ्ट आवर फोकस ऑन टू अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रीटमेंट। डिसीजेज के बारे में तो चलो पढ़ लिया कि ठीक है डिसीज है, इस तरीके से हो सकती हैं, ये माइक्रोब है, लेकिन मेन तो बात है कि उनको ट्रीट कैसे करना है। सो वेन एवर वी टॉक अबाउट द ट्रीटमेंट ऑफ डिसीजेज, वी जनरली फॉलो टू प्रिंसिपल्स दैट आर कॉल्ड एज प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रीटमेंट, राइट। तो दो प्रिंसिपल्स हैं, एंड द वेरी फर्स्ट प्रिंसिपल इज टू रिड्यूस द इफेक्ट्स ऑफ द डिसीज। सी, वेन एवर यू आर सफरिंग फ्रॉम अ डिसीज, देर आर वेरियस इफेक्ट्स रिलेटेड टू इट, राइट। लाइक यू आर सफरिंग फ्रॉम हेडेक और यू हैव बॉडी पेन और यू हैव स्टमक एक,
और कभी कभार ऐसा होता है कि अगर आपका वो पेन ठीक हो जाता है, यू फील लाइक ओके नाउ यू आर फाइन, नाउ यू आर वेल, और आपको लगता है कि अच्छा अब मुझे अच्छा लग रहा है, अब मुझे सिर दर्द नहीं हो रहा, अब मुझे बॉडी पेन नहीं हो रहा, राइट? तो अगर डिसीज़ के इफेक्ट सबसे पहले ख़त्म कर दिए जाएँ तो आपको लगता है आप आधे तो वैसे ही ठीक हो गए, राइट? सो आर फर्स्ट बेसिक प्रिंसिपल इज़ टू रिड्यूस द इफेक्ट्स ऑफ द डिसीज़। इफेक्ट्स कम कैसे किए जाएंगे? बाय प्रोवाइडिंग द ट्रीटमेंट विच कैन रिड्यूस द सिम्टम्स, राइट? सबसे पहले तो डिसीज़ अपने आप को मैनिफेस्ट कर कैसे रही है, थ्रू द सिम्टम्स, थ्रू द वेरियस साइंस। अगर उनको कम कर दिया जाए तो आप आधे ठीक वैसे ही हो जाते हो। तो इसके लिए वी टेक सर्टन मेडिसिन विच कैन ब्रिंग डाउन द इफेक्ट्स ऑफ द डिसीज, लाइक फीवर। कोई अगर फीवर हो रहा है, कोई पेन है, लूज मोशन है, तो देर कैन बी वेरियस सिम्टम्स ऑफ डिसीज, एंड इफ वी कैन रिड्यूस, आधा ट्रीटमेंट तो वही हो गया। बट द वर्ड आई एम यूजिंग इज आधा ट्रीटमेंट, राइट? अगर सिम्टम्स खत्म हो भी गए, उसका मतलब ये तो नहीं है कि आपकी बॉडी से इन्फेक्शन खत्म हो गया, राइट? नो डाउट आपको बेटर फील होगा क्योंकि आपको अब सिम्टम्स नहीं फील होंगे। बट वी ऑल्सो नीड टू रिमेंबर कि हमें माइक्रोब्स को किल करना है, माइक्रोब्स को ख़त्म करना है, क्योंकि अगर माइक्रोब्स बॉडी में रह गए तो फिर से वो और ज़्यादा रेप्लिकेट कर सकते हैं, सिम्टम्स वापस से हमारे बॉडी में अपेयर हो सकते हैं। तो माइक्रोब्स को किल करने के लिए हम क्या करेंगे? वी कैन टेक सूटेबल एंटीबायोटिक्स और सूटेबल ड्रग्स विच कैन किल द माइक्रोब्स, एंड दैट्स हाउ द डिसीज कैन बी क्योर्ड। सो दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यू नीड टू रिमेंबर। मोस्ट ऑफ द टाइम इट सेज दैट व्हाट आर द प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रीटमेंट, एंड दिस इज अ वेरी वेरी ईजी आंसर, सो प्लीज रिमेंबर दिस। ओके, सो नाउ आफ्टर दिस sometimes the question is asked that why making antiviral medicines is harder than making antibacterial medicines, and I believe by this time you would have the answer in your mind. We have discussed this so many times ki jo virus hai unke biochemical mechanisms bahut kam hai, right? Usually they use our body machinery, hamari body mein enter karke hamari body ki machinery ko use karte hain, right? To hamare paas koi virus specific targets hai nahi, क्योंकि अगर हम टारगेट्स बनाने की कोशिश करें तो वायरस है कहाँ, हमारी बॉडी के अंदर, राइट? उनको किल करने की कोशिश करेंगे तो होगा क्या, अपने बॉडी के सेल्स को किल करने की कोशिश करेंगे। तो दैट्स वाई अगर हमारे पास कुछ टारगेट होता है तभी उसके लिए कुछ मेडिसिन बनाई जाती हैं। तो दैट्स वाई वी डू नॉट हैव एज मच वायरल मेडिसिन। हाँ, हम कुछ ऐसा हमारे पास अभी तक बिकॉज ऑफ द एडवांस टेक्नोलॉजी हमारे पास कुछ इस तरीके के मैकेनिज्म्स हैं कि हम जो पर्सन किसी डेडली वायरस से सफ़र कर रहा है, हम उसकी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, राइट? बट अभी तक जैसे मैं एग्जांपल दूँ आपको, एचआईवी एड्स का एग्जांपल दूँ, हमारे पास हम अभी तक उसका कोई ट्रीटमेंट ढूंढ नहीं पाए, अल्टीमेटली दैट पर्सन कम्स टू डेथ, राइट? तो बहुत सारे केसेस हैं जिन जहाँ पे हमने वायरस के लिए कुछ वैक्सीन ढूंढ ली है या थोड़ा बहुत कुछ ट्रीटमेंट ढूंढ लिया है, बट स्टिल रिमेंबर दैट इट्स ऑलवेज हार्डर देन मेकिंग एंटी बैक्टीरियल मेडिसिन, राइट? ओके, तो ये बात तो है ट्रीटमेंट की, बट नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स समथिंग मोर बेटर ऑप्शन, दैट इज प्रिवेंशन, राइट? क्योंकि you might have also heard of the thing that prevention is always better than cure, right? तो इतना सारा जो problem है कि disease हो गई, body में microbe entered कर गया, body के organs को damage कर सकता है, tissue को damage कर सकता है, treatment लेना पड़ेगा, treatment में भी principles हैं, तो इतना सारा problem है, मतलब mentally भी problem, financially भी problem, और आपका काम भी सारा रुक जाता है, तो क्यों ना prevent कर लिया जाए, right? तो अच्छी बात होगी ना, प्रिवेंट कर लिया जाए तो डिसीज होगी नहीं, तो ये सारा जितना इतना सारा प्रॉब्लमेटिक हमने सब कुछ पढ़ा है वो सारा खत्म, राइट? उसकी कोई टेंशन ही नहीं। तो लेट्स स्टडी अबाउट सम प्रिंसिपल्स, एंड बाय फॉलोइंग दिस प्रिंसिपल्स वी कैन आल्सो प्रिवेंट द डिसीजेस, राइट? ओके, सो यू माइट हैव हर्ड ऑफ इट मेनी टाइम्स दैट प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस अ डायरेक्ट क्वेश्चन इज आस्क्ड, एंड द क्वेश्चन इज that why is it called that prevention is better than cure? Please mark it as important. ये सीधा सीधा आपसे पूछ लिया जाता है। See, हम prevention is better than cure इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर किसी को disease हो जाती है, if someone suffers from a disease,
The first thing that occurs is that the body functions are damaged, and it may also occur that he or she may never recover completely. That a chronic illness may occur, right? जो lifetime के लिए चली जाए. तो वहाँ पे health तो हमेशा के लिए ही damaged हो गई, health हमेशा के लिए ही खराब हो गई, right? The second thing is, if someone is suffering from a disease, treatment will take time, right? Treatment होगा तो person will likely to be bedridden for some time, right? अगर आप proper treatment दे भी रहे हो तो bedridden उसको होना पड़ेगा. बेडरिडन होना पड़ेगा तो हो सकता है बहुत सारे इम्पॉर्टेंट जो काम है, बहुत सारे इम्पॉर्टेंट टास्क है, वो मिस हो जाए. हो सकता है किसी का कोई इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू हो सकता है किसी का कोई इम्पॉर्टेंट एग्ज़ाम हो, राइट? हो सकता है पूरा का पूरा साल या 2 साल या 3 साल उस टाइम में डिपेंड हो रहे हो, राइट? तो इसलिए वो जो टाइम है वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है. ऑल्सो इन एडिशन टू दैट, इफ़ अ पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम एन इन्फेक्शियस डिसीज, he or she can also serve as the source, right? उसकी वजह से दूसरे लोगों को infection हो सकता है. Infection can also spread to other people, right? So you need to remember these 3 points. These 3 points are very very important because usually our direct question is asked that why is prevention better than cure. So you need to give 3 reasons. कि ये 3 reasons हैं. That's why we should prevent the diseases, right? So now let's talk about the principles of prevention. कि क्या वो प्रिंसिपल्स हैं जिनको फॉलो करके वी कैन प्रिवेंट द डिसीजेस, राइट? सो देयर आर जनरली 2 principles ऑफ प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शियस डिसीजेस. दोज आर जनरल वेज एंड स्पेसिफिक वेज. मतलब कुछ जनरल तरीके हैं जो हम लोगों को बहुत यूजफुल लगते हैं, जो बहुत ऑब्वियस लगते हैं, और उनको फॉलो करके वी कैन प्रिवेंट द डिसीजेस. एंड देन देयर आर स्पेसिफिक वेज, राइट? जनरल वेज में हम जनरली क्या करते हैं, एक्सपोजर प्रिवेंट करते हैं. किसके एक्सपोजर? माइक्रोब से. कि मतलब माइक्रोब के कॉन्टैक्ट में नहीं आए, माइक्रोब से एक्सपोजर ही नहीं हो तो हम अपने आप डिसीजेस से बच जाएंगे. एंड देर आर स्पेसिफिक वेज. मतलब स्पेसिफिक वेज में हम क्या करते हैं, हम इम्यून सिस्टम के कुछ प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं. दैट वी आर जस्ट गोइंग टू डिस्कस इन नेक्स्ट फ्यू स्लाइड्स. वो प्रॉपर्टीज को यूज़ करके हम क्या करते हैं, we try to fight off the microbial infection, right? Okay, so now let's just first discuss about the general ways of prevention. General kaun kaun se tarike hain jinse hum diseases prevent kar sakte hain. First is public hygiene, right? Agar aap apne aas paas safai rakhoge, hygiene maintain karoge, diseases hone ke chances kam rahenge. Next is proper and sufficient food. Now I believe कि आप लोगों को समझ आ गया होगा that why it's important. Because if someone is having proper and sufficient food, it will help your immune system to function properly. And if your immune system is functioning properly, if your immune system is working properly, it means chances of manifestation of disease would be less. क्योंकि आपका immune system अगर अच्छे से काम कर रहा है तो वो infection को पहले ही ख़त्म कर देगा. Microbes को कोई सिम्टम दिखाने से पहले वो उसको ख़त्म कर देगा, राइट? आफ्टर दैट देयर आर सम अदर जनरल वेज एज वेल, लाइक यू कैन लिव इन कंडीशंस दैट आर नॉट क्राउडेड. अगर आप ऐसे एरिया में रहते हो जो ज़्यादा क्राउडेड नहीं है तो चांसेस ऑफ एयरबॉर्न डिसीजेस वुड बी लेस, राइट? देन देयर आर सर्टेन अदर वेज, लाइक बाय प्रोवाइडिंग सेफ ड्रिंकिंग वाटर. सो बाय प्रोवाइडिंग सेफ ड्रिंकिंग वाटर you can reduce the chances of waterborne diseases. Like how you can provide safe drinking water, by treating the water. How can you treat water? By boiling it or by providing chlorine treatment, right? अगर आप safe water पी रहे हो तो waterborne diseases के chances कम. Also you can provide clean environment, उससे क्या होगा, you can reduce vector-borne diseases. मतलब अगर आप अपने आसपास कोई extra stagnant water नहीं रहने देते हो, राइट? या फिर कुछ टेक्निक्स यूज़ करते हो जिससे वेक्टर्स ही सर्वाइव नहीं कर पाए तो मॉस्किटो ब्रीडिंग होगी नहीं. मॉस्किटो ब्रीडिंग नहीं होगी तो वेक्टर बॉर्न जो डिसीजेज हैं वो ट्रांसमिट नहीं हो पाएंगे, राइट? आफ्टर दैट नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स द स्पेसिफिक वेज ऑफ प्रिवेंशन. स्पेसिफिक वेज में हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट से स्पेसिफिक से मेथड्स यूज करेंगे बाय विच वी कैन प्रिवेंट द डिसीजेज, राइट? सो स्पेसिफिक वेज include immunization. And immunization कैसे होता है, by taking
वैक्सीन्स. There are various vaccines available against certain kind of diseases like tetanus, polio, whooping cough, right? So polio ka you everyone might have taken the vaccines. You might have heard of do boon zindagi ke that slogan, right? So 5 years tak lagatar ye vaccine di jati hai so that the polio disease might not occur in the children, right? So now let's just discuss what happens in specific ways of prevention. See, हम इसमें vaccines देते हैं and vaccines work by giving immunization. कैसे? देखो, आपको यहाँ समझने की ज़रूरत है कि हमारी body का जो immune system है ना, that regularly tries to fight against microbial infection, right? तो जैसे ही ये system infectious microbe को देखता है, जैसे ही ये सिस्टम डिटेक्ट करता है कि कोई इन्फेक्शियस माइक्रोब हमारे बॉडी में आ गया है, ये उस माइक्रोब को किल कर देता है और फिर उसको रिमेम्बर, उसको याद रखता है, इट रिमेम्बर्स इट कि अगर ये दोबारा आया तो इस टाइप के सेल बनाने हैं और इसको फटाफट से ख़त्म कर देना है, राइट? तो हमारे इम्यून सिस्टम के पास मेमोरी होती है. तो अगर नेक्स्ट टाइम अगर वैसा ही माइक्रोब हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम बहुत विग्रसली रिस्पॉन्ड करता है, बहुत ज़्यादा सेल्स बनाता है, पर्टिकुलर सेल्स बनाता है ताकि जो हमारे माइक्रोब्स हैं उनको फटाफट से ख़त्म कर दिया जाए. तो वैक्सीन्स में एक्चुअली क्या होता है, वैक्सीन्स एक्चुअली मिमिक द इन्फेक्शियस माइक्रोब. जब हम वैक्सीन्स बॉडी में इंट्रोड्यूस कराते हैं ना तो वो माइक्रोब को मिमिक करते हैं. एक्चुअली वैक्सीन्स हम क्या देते हैं, या तो हम डेड या वीकेंड माइक्रोब को हमारी बॉडी में एंटर करा देते हैं. तो डेड या वीकेंड माइक्रोब को हमारी बॉडी में एंटर करवाने से क्या होता है, हम इस तरीके से माइक्रोब को एंटर कराते हैं कि वो माइक्रोब हमारी बॉडी में जाके डिसीज कॉज नहीं कर सके, बट हाँ इतना कर सके कि हमारे इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर सके, हमारे इम्यून सिस्टम को अलर्ट कर सके कि ये माइक्रोब या ये इन्फेक्शियस पार्टिकल ने बॉडी में एंटर किया है. उससे क्या होगा, इम्यून सिस्टम अलर्ट हो जाएगा और सेल्स बनाना शुरू कर देगा, राइट? साथ ही साथ मेमोरी भी बन जाएगी. तो नेक्स्ट टाइम अगर ऐसा कोई अलाइव पैथोजन बॉडी में एंटर कर जाता है तो हमारे इम्यून सिस्टम को याद रहेगा, उसके पास मेमोरी है कि इसने पहले भी एंटर किया था, तो नेक्स्ट टाइम बहुत विग्रसली रिस्पॉन्ड करेगा और जो माइक्रोब एंटर करेगा उसको किल कर देगा, राइट? सो आई होप यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हम प्रिंसिपल ऑफ इम्यूनाइजेशन यूज करते हैं, राइट? तो अगेन द सेम थिंग कि इम्यून सिस्टम पहली बार जब इन्फेक्शियस माइक्रोब को देखेगा इन द फॉर्म ऑफ वैक्सीन, राइट, जिसमें हमने डेड पैथोजन दिया है या वीकेंड पैथोजन दिया है जो डिसीज कॉज नहीं कर सकता, या फिर उसकी बॉडी का कोई थोड़ा सा पार्टिकल दिया है जो डिसीज कॉज नहीं कर सकता बट इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर सकता है. सो आल इम्यून सिस्टम विल रिस्पॉन्ड अगेंस्ट इट एंड विल रिमेंबर इट स्पेसिफिकली. तो नेक्स्ट टाइम जब भी कभी वो लाइव माइक्रोब हमारे बॉडी में एंटर करेगा या फिर उसके क्लोज रिलेटिव्स एंटर करेंगे, इम्यून सिस्टम विल रिस्पॉन्ड विद ग्रेट विगर एंड इट विल एलिमिनेट द इन्फेक्शन मोर क्विकली देन द फर्स्ट टाइम, राइट? सो नाउ आई होप इट्स क्लियर टू यू दैट वी आर एक्चुअली फूलिंग आवर इम्यून सिस्टम. हम अपने इम्यून सिस्टम को पागल बना रहे हैं कि हम उसको थोड़ा सा ऐसे दे देते हैं कि देखो देखो ये वाला माइक्रोब है, उसको आइडिया दे देते हैं कि ये माइक्रोब है, अगर ये बॉडी में आया तो तुमने इसको मारना है. कैसे पागल बना रहे हैं, हम मेमोरी डेवलप करवा रहे हैं एक पर्टिकुलर इन्फेक्शन के लिए, राइट? बाय पुटिंग समथिंग दैट मिमिक्स द माइक्रोब, जो माइक्रोब को मिमिक करता है, चाहे वो डेड माइक्रोब हो, चाहे वो माइक्रोब का कोई पार्टिकल हो, चाहे वो माइक्रोब का छोटा सा कोई सरफेस हो, राइट? तो जिस माइक्रोब के अगेंस्ट हमें वैक्सीनेट करना है उसको उसका मिमिक करता हुआ कोई भी पार्ट बॉडी में एंटर करा देते हैं, बॉडी उसके अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स प्रोवाइड करती है और फिर याद रखती है. तो एक्चुअल में जब वो माइक्रोब हमारी बॉडी में एंटर करता है तो बॉडी उसको किल कर देती है, राइट? सो दिस वर्ड प्रिवेंट एनी सब्सिक्वेंट एक्सपोजर टू इन्फेक्टिंग माइक्रोब फ्रॉम टर्निंग इनटू एक्चुअल डिसीज, राइट? So I hope now it's clear to you that what are the benefits of being healthy, what are the benefits of maintaining the fitness, what are the benefits of being active, right? You need to eat properly, you need to exercise properly, you need to have a healthy lifestyle, right? You need to be in your complete health and that would lead to the healthy
living, right? So here we complete this chapter and we are done with the syllabus of our biology, right? So that's all for today's class.